जय माता दी। अभी इस समय हम रोहतक जंक्शन पर, सामने खड़ी है रोहतक हांसी डीमू और इस तरफ है 6031 चेन्नई श्री माता वैष्णो देवी अंडमान एक्सप्रेस। यह गाड़ी जो है काफ़ी लंबे रूट की गाड़ी है, चेन्नई से आती है और माता वैष्णो देवी को जाती है और इसको ग्रीन सिग्नल मिल चुका है। लोको पायलट साहब अपने गंतव्य की तरफ आगे बढ़ाते हुए इस ट्रेन को। और इस गाड़ी में जो है पेंट्री कार नहीं है। इतनी लॉन्ग रूट की ट्रेन होने के बावजूद भी काफ़ी पुरानी ट्रेन है, काफ़ी लंबे समय से चल रही है। इसी तरह की शॉर्ट्स और वीडियोस के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। थैंक यू। जय माता दी।